अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार भाइयों और भाइयों। मैं आपके साथ में एक वीडियो शेयर कर रहा हूँ। पहले भाई का मैं नाम बताता हूँ। वीडियो दिखाने से पहले भाई का नाम, पहली बात तो भाई ने मना करा है कि वसीम भाई नाम इतना वो नहीं है, बस कबूतर की जान और नस्ल बचना चाहिए। और हम आपको ये वीडियो दे रहे हैं, आप यूट्यूब पे वीडियो डालो और हर एक ग्रुप में शेयर करो। मैं भाई चलो ठीक है ओके। तो भाई के कबूतरों में सर्दी जुकाम का प्रॉब्लम हो रहा था। भाई ने वो टॉनिक को इस्तेमाल करने के बाद 12 घंटे में उनके कबूतर सही हो गए। तो भाई ने पहले भाई की वीडियो आप देख लो, फिर मैं आपको मेरे हिसाब से तरीका बता दूंगा। पहले आप भाई की वीडियो देखो। अस्सलाम वालेकुम वसीम भाई, आपका कबूतर केयर जो चैनल ना उससे भी बहुत अच्छे नुस्खे सिखाऊँ मैं, और आज छोटी सी जानकारी आपको देंगे बल्कि इसलिए वीडियो डाला हूँ। ये मैं छोटे बच्चों को डालता हूँ मेरे, तो ये टॉनिक सर्दी बुखार के कल आपका चैनल में देख के कबूतर को विक्स से लगा, सर्दी थे विक्स लगा के ये इसमें 1 ml डाला हूँ। जो 5 ml का सिरिंज आता है ना छोटा वाला, वो सिरिंज से 1 ml डाला हूँ। इसका प्राइस 75 है और बहुत कारगर है, बहुत कुछ साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं, बहुत बढ़िया रिजल्ट दिया है। कल रात में डाला हूँ, अभी कबूतर बहुत माशाल्लाह अच्छा हो गया, सर्दी भी नहीं दिख रही है। वो कब से है मुझे तो नहीं पता सर्दी, उसको मैं कल ही देखा हूँ उसको। तो डालेंगे बोल के डाला भी और रिजल्ट भी अच्छा आया, कुछ साइड इफेक्ट नहीं है। दाना भी ना सब खा रहा, कोई चीज़ नहीं रुकेगी, ये चीज़ की श्योर मैं खुद गारंटी देता हूँ। तो कोई भाई को है तो ये भी चीज़ दिखा दो, अब तो बहुत बढ़िया रहेगा, इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। शुक्रिया भाई। आपने भाई की वीडियो देखी है। भाई का नाम है शेख फारूक और जी भाई हैदराबाद में रहते हैं। सबसे पहले भाई को मैं शुक्रिया बोलना चाहता हूँ कि इस मुहिम में भाई मेरे साथ दे रहे हैं और हर एक भाई मेरा साथ दे रहे हैं। उम्मीद करता दोस्तों मैं आप लोगों से, और इसी मुहिम में आप हमारा साथ दो। आपको कुछ भी फ़ायदा होता है आप हमारे को वीडियो बना के दीजिए, हम आपकी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करेंगे। जो भाई ने जो टॉनिक बताया है, मॉन्टिको जो टॉनिक बताया है भाई, ये 75 ml की बोतल है। देने का तरीका ऐसा है कि जैसे कि भाई के जो बच्चों में प्रॉब्लम हो गई थी सर्दी खांसी की, तो भाई ने हमारी एक वीडियो देखा, उसमें हमने विक्स वाला सर्दी वाला इलाज बताए थे। तो भाई ने क्या करे, विक्स से पहले नाक पे और गले में उस कबूतर को लगाए, लगाने के बाद उसको फिर ये टॉनिक जो छोटा ड्रॉप आता है उससे छोटे बच्चों को 1 ml दिया। 1 ml सुबह 1 ml शाम में, तो उनको रिजल्ट दिख गया। यानी दूसरे दिन रिजल्ट लग गया कि यार कबूतर की सर्दी खांसी गायब। तो बच्चा है आपका कबूतर का बच्चा है, उसको सर्दी है तो उसको छोटा सिलेंज से 1 ml दो, ठीक है। बड़ा कबूतर है तो उसको 2 ml दो, सुबह शाम कंटिन्यू आपको 3 दिन करना है। क्या दोस्तों, 2 दिन के अंदर ही आपको रिजल्ट दिखेगा। उस कबूतर आपका 12 घंटे में